Hello everybody, welcome at Abhimanyu IAS, the leader in the preparation for the UPSC and State Civil Services examinations, which has so far produced more than 2200 selections in a time span of just 23 years. Mera naam Dr. H.S. Sidhu hai. Main Abhimanyu IAS mein Indian Economy and International Relations teach karta hoon. I have been mentoring the civil services aspirants for more than 15 years and I have authored many books also for the UPSC and State Civil Services exam preparation. Before moving ahead, let me share an important piece of information with you. At Abhimanyu IAS, now we are commencing fresh batches for the UPSC and State Civil Services preliminary and main examination targeting 2023-24. These courses will be available through offline and online mode. We are providing 7 days free trial class also. If you want to join, you may click on the link given in the description. And moreover, if anybody wants to join, particularly the module of Indian Economy, which I will teach, even then you may join that also. That will also be available through offline and online mode. I will also be providing some free trial classes for that. So अभी हमने अभिमन्यु IAS में एक कॉन्सेप्ट सीरीज स्टार्ट की है, विच इन माय ओपिनियन इज़ वेरी मच सिग्निफिकेंट। इस सीरीज में हम सभी फैकल्टी मेंबर्स अपने अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो वो डिस्कस करते हैं। एंड आज मैं जो कॉन्सेप्ट डिस्कस करने जा रहा हूँ, दैट इज़ रिलेटेड विद द इंडियन इकॉनमी एंड द नेम ऑफ द कॉन्सेप्ट इज एंटी डंपिंग ड्यूटी। सो लेट अस start our discussion. So I will prefer to start with an example. ये 2015 की story है। Chinese company ने US के अंदर बहुत cheaper rate के ऊपर steel की supply करनी start कर दी in large quantities. तो US steel companies ने उसको लेकर के US Department of Commerce के आगे complaint दर्ज करवाई। And then US Department of Commerce ने International Trade Commission से inquiry करवाई and उस inquiry में ये पाया गया कि Chinese companies are guilty, they are trying to harm the US companies in fact, and उसके बाद जो China से import होने वाली steel के ऊपर 500% duty impose की गई। So this was the basic story. So anti-dumping duty के concept को हमने समझना है तो पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि dumping क्या होती है। Dumping हम उसको कहते हैं जब कोई एक country किसी दूसरे country में goods की huge supply देता है and उसकी जो price होती है that is charged below the fair market value by the exporting country, और उसके पीछे जो purpose रहता है that is to harm the interest of the importing country. So इस चीज़ को हम dumping कहते हैं। So and then anti-dumping duty क्या होती है? Anti-dumping duty is a tariff imposed by an importing country to protect its industry from dumping effect. जैसे हमने पहले बात की है कि जब कोई एक country, suppose X country किसी दूसरे Y country को जो huge supply प्रोवाइड करता है, गुड्स एक्सपोर्ट करता है एट ए प्राइस विच इज़ बिलो द फेयर मार्केट वैल्यू, और उसके पीछे जो पर्पस होता है उस कंट्री की इंडस्ट्री को हार्म करना होता है, उसे हम डंपिंग कहते हैं। तो अब फिर डंपिंग को रोकने के लिए जो भी ड्यूटी इम्पोज की जाती है उस ड्यूटी को हम एंटी डंपिंग ड्यूटी कहते हैं। सो बिकॉज हर कंट्री, जो भी इम्पोर्टिंग कंट्री होगा, होस्ट कंट्री होगा, वो अपनी यू कैन से इकॉनमी को, अपनी इंडस्ट्री को बचाने के लिए वो कुछ एंटी डंपिंग मेज़र्स लेगा। ये जो एंटी डंपिंग मेज़र्स होते हैं ये दो प्रकार के हो सकते हैं, टैरिफ एंड नॉन टैरिफ मेज़र्स। ओके, सो जो ये टैरिफ मेज़र होगा दैट इज़ नोन एज द एंटी डंपिंग ड्यूटी। द टैरिफ मेज़र इज़ नोन एज द एंटी डंपिंग ड्यूटी। ओके, सो WTO एंटी डंपिंग एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग जब तक डंपिंग है जो वो किसी कंट्री
को कोई मटेरियल इंजरी नहीं क्रिएट करती, उस कंट्री की डोमेस्टिक मार्केट को हार्म नहीं करती, तो तब तक हम उसको डंपिंग नहीं कहते। या तब तक आप ये मान लो कि ह्यूज क्वांटिटीज़ में किसी कंट्री को गुड्स एक्सपोर्ट करना, सप्लाई करना, सो दैट विल बी ट्रीटेड एज अ लीगल। मीन्स मैं इसको और थोड़ा क्लियर करता हूँ कि लेट्स सपोज वाई इज़ एन इम्पोर्टिंग कंट्री, एक्स इज़ एन एक्सपोर्टिंग कंट्री। जब तक एक्स से की गई एक्सपोर्ट वाई कंट्री के अंदर जो भी उनकी डोमेस्टिक मार्केट है उनको कोई मटेरियल हार्म क्रिएट नहीं करती, उनको कोई थ्रेट क्रिएट नहीं करती मटेरियल हार्म का, सो तब तक जो इम्पोर्टिंग कंट्री के अंदर उसको डंपिंग नहीं माना जाएगा। यस, डंपिंग इज़ प्रोहिबिटेड इफ़ इट कॉजेस मटेरियल रिटार्डेशन इन द डोमेस्टिक कंट्री। अगर जो डोमेस्टिक कंट्री है, मींस जो इम्पोर्टिंग कंट्री है, अगर वहाँ पर डंपिंग है जो, वो कोई मटेरियल हार्म करती है, मटेरियल इंजरी करती है, उनकी जो इंडस्ट्री है उनको हार्म करती है, सो इन दैट केस द डंपिंग बिकम्स प्रोहिबिटेड, डंपिंग बिकम्स अनलॉफुल इन दैट केस अकॉर्डिंग टू द WTO एंटी डंपिंग एग्रीमेंट। ओके, सो जब एक बार एंटी डंपिंग ड्यूटी इम्पोज कर दी जाती है तो इट रिमेन्ड वैलिड फॉर 5 years. Yes, beyond 5 years also it can be expanded if the need is there by exercising the sunset review. Okay, so एक sunset review clause है, जब anti-dumping duty को impose किए 5 years हो जाते हैं तो उसके बाद अगर उसको extend करना होता है तो under sunset review clause, right, उसको review करना होता है कि whether there is need to extend the this anti-dumping duty further or not, right? So अगर sunset review clause के अंडर ये ज़रूरी समझा जाता है कि yes there is need to extend the anti-dumping duty further, so then it can be extended for next 5 years period also. Okay, so anti-dumping duty की determination कैसे होती है? एंटी डंपिंग ड्यूटी को डंपिंग मार्जिन के बेसिस के ऊपर डिटरमिन किया जाता है। डंपिंग मार्जिन क्या होता है, हम यहाँ इस चीज़ को समझेंगे कि एक आपका एक्सपोर्टिंग कंट्री है, ईसी मींस एक्सपोर्टिंग कंट्री। ओके, सो एक्सपोर्टिंग कंट्री के अंदर जो डोमेस्टिक प्राइस है एंड जो उनकी एक्सपोर्ट प्राइस है, इन दोनों के बीच जो डिफरेंस है उसको हम डंपिंग मार्जिन कहेंगे। ओके, सो दैट मीन्स प्राइस ऑफ द कमोडिटीज इन द डोमेस्टिक मार्केट ऑफ द एक्सपोर्टिंग कंट्री, ओके, सो वो उसकी एक्सपोर्ट प्राइस से ज़्यादा होगी, और जितनी एक्सपोर्ट प्राइस से ज़्यादा होगी दैट विल बी नोन एज द डंपिंग मार्जिन, उसको हम डंपिंग मार्जिन कहेंगे। एंड द एंटी डंपिंग ड्यूटी जो है, ओके, सो दैट इज़ यू कैन से इम्पोज्ड ऑन द बेसिस ऑफ द डंपिंग मार्जिन। डंपिंग मार्जिन किस चीज़ के बराबर होता है, द डिफरेंस बिटवीन द डोमेस्टिक प्राइस इन द एक्सपोर्टिंग कंट्री एंड द एक्सपोर्ट प्राइस बाय द एक्सपोर्टिंग कंट्री, सो दैट इज़ ट्रीटेड एज द डंपिंग मार्जिन। एंड द एंटी डंपिंग ड्यूटी इज इम्पोज्ड ऑन द बेसिस ऑफ द डंपिंग मार्जिन, दिस इज देयर एंटी डंपिंग ड्यूटी इन इंडिया। इंडिया में जो एंटी डंपिंग ड्यूटी है वो डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ ट्रेड रेमेडीज़ है जो वो रिकमेंड करता है एंटी डंपिंग ड्यूटी के बारे में, और उसके बाद हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस होती है दैट टेक्स द फाइनल कॉल टू इम्पोज द एंटी डंपिंग ड्यूटी। ओके, सो ये दो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं एग्जामिनेशन के लिए। वैसे तो पहले जैसे हमने डंपिंग की बात की है, डंपिंग जब कोई एक कंट्री दूसरे कंट्री को गुड्स ह्यूज क्वांटिटी में सप्लाई करता है, एक्सपोर्ट करता है विद ए व्यू टू हार्म द इंडस्ट्री ऑफ दैट कंट्री, तो दैट इज़ नोन एज द डंपिंग। ओके, सो एवरी सप्लाई इन द ह्यूज कंट्री इन द ह्यूज क्वांटिटी इज नॉट ट्रीटेड एज डंपिंग, और इट इज़ नॉट इलीगल वी कैन से
it is treated as dumping, it is treated as unlawful only if there is intention to cause the material injury to the market of the importing country, only then it is there. And then फिर एंटी डंपिंग मेजर्स होते हैं, टैरिफ मेजर्स, नॉन टैरिफ मेजर्स दोनों हो जाते हैं. सो जब भी हम डंपिंग को रोकने के लिए, डंपिंग को काउंटर करने के लिए, जब भी कोई इम्पोर्टिंग कंट्री है जो वो टैरिफ मेजर्स अडॉप्ट करता है, तो वो जितना टैरिफ लगाता है, जो टैरिफ लगाता है, दैट इज़ नोन एज द एंटी डंपिंग ड्यूटी. सो एंटी डंपिंग ड्यूटी जो होती है वो डंपिंग मार्जिन के ऊपर डिपेंड करती है. डंपिंग मार्जिन होता है कि जो एक्सपोर्टिंग कंट्री है उसकी डोमेस्टिक मार्केट में उन गुड्स की प्राइस कितनी है, जो गुड्स उसने एक्सपोर्ट की है, और एक्सपोर्ट प्राइस कितनी है. सो द डिफरेंस बिटवीन द प्राइस इन द डोमेस्टिक मार्केट एंड द एक्सपोर्ट प्राइस, दैट इज़ ट्रीटेड एज द डंपिंग मार्जिन. सो इट शुड बी नोटेड हियर दैट इस केस में जो डोमेस्टिक प्राइस जो होगी एक्सपोर्टिंग कंट्री में, वो एक्सपोर्ट प्राइस से ज़्यादा होगी, तभी डंपिंग मार्जिन क्रिएट होगा. एंड द ड्यूटी इज़ इम्पोज्ड ऑन द बेसिस ऑफ द डंपिंग मार्जिन. एंड ये जो जब एक बार एंटी डंपिंग ड्यूटी इम्पोज कर दी जाती है तो वो 5 years तक वैलिड रहती है, और 5 years के बाद सनसेट रिव्यू क्लॉज के अंडर रिव्यू करके उसको फर्दर 5 years के लिए एक्सटेंड किया जा सकता है. और जहाँ तक भारत की बात है, भारत के अंदर जो डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ ट्रेड रेमेडीज़ है वो एंटी डंपिंग जो है वो रिकमेंड करता है, लेकिन उसके ऊपर जो फाइनल कॉल है दैट इज़ टेकन बाय द दिस मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस. ओके, कि एंटी डंपिंग ड्यूटी लगानी है नहीं लगानी, कितनी लगानी है, ये सब मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इसके ऊपर फिर फाइनल कॉल लेती है. दिस इज़ ऑल अबाउट द टुडेज कॉन्सेप्ट. थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट. We'll see you again with a new concept in the next few days. Thank you very much.